क्या आप लोगों ने किसी फाइटर जेट के फ्यूल के माइलेज के बारे में सोचा है? दोस्तों मैं आपको बता दूं, किसी भी नॉर्मल एरोप्लेन की तरह फाइटर जेट में भी जेट फ्यूल का यूज किया जाता है। और तो किसी भी फाइटर जेट का माइलेज बहुत से फैक्टर में डिपेंड करता है। जैसे कोई फाइटर जेट किस रेंज के लिए बनाया गया है, शॉर्ट या लॉन्ग रेंज, उस फाइटर जेट को कितने लोड के साथ उड़ाया जा रहा है, उसे किस एल्टीट्यूड में उड़ाया जा रहा है, और तो उड़ाते वक्त मौसम का भी उसके फ्यूल के रेंज पर डायरेक्ट असर पड़ता है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक F-16 फैल्कन फाइटर जेट जो इस दुनिया के बहुत से एयर फोर्सेज यूज करते हैं, वो एक लॉन्ग रेंज फाइटर जेट है जिसमें एक बार फुल टैंक के साथ उड़ाया जाता है तो वो 3200 किलोमीटर तक बिना एयर रिफ्यूलिंग के उड़ सकता है। और तो वही दूसरी तरफ F-35 लाइटनिंग II एक शॉर्ट रेंज फाइटर जेट के रूप में जाना जाता है, जिसमें फुल टैंक के साथ सिर्फ 2200 किलोमीटर तक बिना एयर रिफ्यूलिंग के उड़ाया जा सकता है। मतलब डिफरेंट फाइटर जेट का रेंज अलग अलग होता है।